हमें ड्यूटी देनी पड़ती है क्योंकि दे आर ट्राइंग टू गेट इन, जो भी इंजर्ड होता है हम उसको हॉस्पिटलाइज नहीं करते, तो हमें खुद ही उनका इलाज करना पड़ता है। हमारे पास मेडिकल की सहूलियत नहीं है, हमारे पास अभी फूड सप्लाई नहीं है। BBC and other international outlets reported that a protest took place in Srinagar against the scrapping of Article 370 on the 9th of August 2019. The BBC alleged that protesters were tear gassed and pellets were fired upon them as they marched peacefully. Initially, the Indian government denied these reports and called them fabricated. Indian television media backed this claim. Let me deal with the BBC tonight. Please, BBC, open your mouth. Which reporter and which camera person shot that? Someone should report it to Boris Johnson, who should lock up the entire management of the BBC in jail for shaming them yet again. Don't run away from me now, BBC. And our campaign has just begun. Watch out, BBC, we are coming after you. However, other media outlets and fact-checkers verified that the protest indeed took place. The venue was Janab Sahab, a shrine at Achar village, Sohra, Srinagar. This was confirmed by posters talking about Article 370 and cross-referencing locations on Google Maps. The Ministry of Home Affairs, which had earlier denied the protest even took place, later had to acknowledge that clashes had indeed taken place. The same evening, Newsclick reporters went to Skim's hospital in Sohra. Injured people were present there. They too alleged that the rally took place and government forces had fired upon them using tear gas and pellets. हमारे बहुत लोग जख्मी थे, सोरा पुलिस ने हमें छोड़ा, पूर अमन जलूस था, जो सावतपुरा पहुंचा और वहां एसएचओ आ गया, हमने उसको कहा ये पूरा अमन प्रोटेस्ट है, हमें छोड़ दो, हम यहां ही तक जाएगा, इसके बाद हम वापस जाएगा, लेकिन जहां वहां एसएचओ था उन्होंने अंधाधुंध पैलेट और शेलिंग किया, यहां से भी फायरिंग हुई, वहां से भी फायरिंग, बीच में लोग फंसे, जो अवगते बहुत थे, वो पानी में डूबे आयवतल में और संगम इलाके में भी बहुत है। इस टाइम एम्बुलेंस बुला था, हमने कोशिश की एम्बुलेंस लाने के लिए, वो भी नहीं छोड़ा इन लोगों ने। On Sunday, 11th of August, a day before Eid, residents of Sohra gathered once again at Janab Sahab to protest. They stayed in the grounds of the shrine and the protest went peacefully. Next morning, the day of Eid, news came in of clashes having taken place in Sohra that carried on through the night on the eve of Eid. This is what the locals told Newsclick on the 12th morning, the day of Eid. यहाँ के जो पुलिस है ये सारे नाटक लगा रहे हैं, ये हमारे साथ नहीं है, ये इनकी पॉलिसी है कि जो भी पूरा अमन प्रोटेस्ट निकल रहा है ये इनको पहले रोक रहे हैं भाई समझ के, लेकिन ये हमारे साथ नहीं है, इन्होंने हम पे बहुत जुल्म किए हैं, हम इतने मजबूर हैं कि हम अपना चेहरा भी नहीं दिखा सकते हैं, क्योंकि ये शाम को आते हैं, हमें ले जाते हैं, थाने में बंद कर लेते हैं और PSA लगाते हैं, हम सारे यहाँ पे मजलूम हैं, हमारे सारी कम्युनिकेशन ये सारी बंद की गई है, तमाम न्यूज़ चैनल ये बंद की गई है, हमारे हम पे अभी इतना जुल्म हो रहा है कि हमने अभी ईद नमाज भी नहीं अदा की, इतनी शेलिंग हो गई, गोलियां इन्होंने चलाई, ये जो भी दिखा रहे हैं सारे तकबीर अल्लाहू अकबर नारे तकबीर आप लोग कहाँ से? And how many people are in your troop? 50. 50? Yes. And they're all from Jammu? Yes, they're from Jammu. And we are representing Jammu, Kashmir and Ladakh. और जैसे कहते हैं कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक हिंदुस्तान तो एक ही है, चाहे जितने मर्जी फूल हो पर माला ये एक है। दिल की धड़कन सांसों में मेरे
On Friday, the 16th of August, there was another protest held at the grounds of Janab Sahab. Around 2,000 to 3,000 people turned up. कि आप यहां इस बुके आलिया जो जनाब साहब सोवरा आंचार में है इधर किस तरह हमें रुकाया जाता है कि यहां ईद नमाज नहीं होनी चाहिए यहां जुमा नमाज नहीं होनी चाहिए और ये सिर्फ इसलिए है ये तमाम आलमी बरादरी को ये गुमराह कर रहे हैं और आपने देखा होगा कितने लोगों को इन्होंने दिल्ली में और राजस्थान हरियाणा में मुंतकिल किया ये खुद अपने आईन की धज्जियां उड़ा रहे हैं सर्वेलेंस ड्रोन्स वर सीन फ्लाइंग अबव द प्रोटेस्ट The crowd was made up of men and women, young and old. After a while, the older men and women left. The young men took out a march around the neighborhood. Blasts from tear gas shells being fired were heard. Men and women beat closed shutters of shops as an improvised alarm system to let the neighborhood know that the forces are on their way. Local youth pelted stones at the forces to hold them at bay. Newsclick went back to Achar at night to better understand why and how the residents had blockaded themselves in the neighborhood. रात को 900 के करीब बंदे पहरा देते हैं और दो नाइट्स का पहरा रहता है जैसे कि आज मेरी नाइट है कल भी मेरी देनी पड़ेगी फिर 3 नाइट्स के लिए हमें दूसरे बंदे होते हैं तो ऐसे ही सिस्टम चलता रहता है यहां से फोर्सेस आएगी हमें इतनी जल्दी में उठ के सारे इलाके को जगाना पड़ेगा चेक पॉइंट्स पे 20 बंदे होते हैं इलाके में जो गश्त मारते हैं वो 600 के करीब होते हैं और हर किसी चेक पॉइंट पे 20-20 बंदे होते हैं हर किसी एंट्रेंस पे दो चेक पॉइंट्स होते हैं इस चेक पॉइंट का मेन काम है कि अगर यहां से फोर्सेस आए एक तो उनको रोकना है और दो बंदे जाएंगे उनको बुलाने फिर जो गश्त में बंदे होंगे हम कम से कम सेफ तो कर सकते हैं अपने शरीर को रात को हमें ड्यूटी देनी पड़ती है क्योंकि दे आर ट्राइंग टू गेट इन जो भी इंजर्ड होता है हम उसको हॉस्पिटलाइज नहीं करते बिकॉज़ ये हॉस्पिटल्स में जो हमारा नजदीकी हॉस्पिटल है वहां पे बैठे होते हैं उनको अरेस्ट करने के लिए सो हमें खुद ही उनका इलाज करना पड़ता है अगर किसी को पैलेट भी आते हैं तो हम खुद ही निकालते हैं अगर कोई ज्यादा इंजर्ड होता है तो हमें उसको एसएमएच हॉस्पिटल रेफर करना पड़ता है
क्योंकि जो हमारा स्कीम्स हॉस्पिटल है नज़दीक है वहाँ पे फौज बैठी होती है, पुलिस बैठी होती है, हमारे पास मेडिकल की सहूलियत नहीं है, हमारे पास अभी फूड सप्लाई नहीं है, हमारे पास बच्चों के लिए दूध नहीं है। वो वजह यही है कि हमने एक प्रोटेस्ट किया था कि अगेंस्ट 370 जो हैं तो यार इसको मत हटाओ, हम इसके खिलाफ हैं। उसी के बिना पर हमें ये सज़ा दी जा रही है कि हम रात के 1 बजे यहाँ पर खड़े हैं।